ट्रैक्टर फंस गया गाइस यहाँ में, और हम लोग का जेसीबी उस्ताद जो पूरा ठेल रहा है ट्रैक्टर को। देखते हैं कितने इसमें ठेलने निकाल सकेगा। ला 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 ट्रैक्टर का दम नहीं है, इतना भी दम नहीं, यहाँ से उठने नहीं सकता ट्रैक्टर। महिंद्रा का लेना है, सभी लेना ट्रैक्टर महिंद्रा का लेना है, 1 नंबर रहता है महिंद्रा का। ऐसे है, जेसीबी भी हार मान गया क्या है, चला गया था उधर। और यहाँ में पूरा काम चल रहा है हम लोग का, होल्डर का जाली वाल हो रहा है।